फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। ये मेरे पास एक हिटाची का फ्रिज का कार्ड है जो कि रिपेयरिंग के लिए आया है। तो इसका क्या मसला था, इसका ये आईसी का मसला था। आप लोग देख सकते हैं इधर नंबर, मोबाइल नंबर शो नहीं करवा रहा अच्छे से। हाँ, ये अभी कुछ नज़र आए 7812। ये आईसी है, ये 12 वोल्ट का करंट देता है। तो ये ख़राब था। तो जो मेरे पास ये एक पड़ा हुआ था, ये एक चार्जर ही था। ये आप लोग देख सकते हैं। ये मैंने चार्जर को लिया 12 वोल्ट और उससे मैंने ये कार्ड रिपेयर कर दिया। अभी हम इसको देने लगे हैं करंट। तो ये हम इसको देते हैं करंट और देखते हैं ऑन होता है कि नहीं। और ये तो ऑन हो गया और ये भी लाइट ब्लिंक कर रही है। इस लाइट को ऑफ करते हैं और अभी देखते हैं। ये हमारा कार्ड रिपेयर हो चुका है।